कभी मुझको बुला लेगा और कभी उनको बुला लेगा और कभी मुझको बुला लेगा। इनको एक जन में पेट नहीं भरता है। ओ बेरजेंद्र धंधा बना लेगा, बहुत सा पैसा कमा लेगा, तुमने धंधा बना लेगा, बहुत सा पैसा कमा लेगा। लेकिन रानी कुशवाहा हमने पैसा कमा लिया जो कमा लिया, लेकिन हमारी यानी जब तो पैसा कौन नहीं कमाओ ये प्रोग्राम में। लेकिन बेटा हमारी वोट में पैसा तुमने भी बहुत कमाओ। हाँ सही कह रहे। अभी मैंने स्टेटर पर एक स्टोरी डाली थी भैया, 26 जनवरी में रानी कुशवाहा के मकान का गृह प्रवेश था और जो फीता काट भी गए थे फीता वो तो घाटा तो नहीं कहो तो। तुम रानी भगवान को साक्षी मान के बताओ। नहीं तो सही कह रहे हम जवान, हमने सबको पता है वो तो यूट्यूब पे सबने देखो। हमने उद्घाटन करो कि नहीं करो? आओ जोरदार तालियां बजा दो भैया। अभी 26 जनवरी में रानी कुशवाहा ने विशाल मकान बनवाया। उस मकान के गृह प्रवेश में मेरा विशाल कार्यक्रम था और रानी के मकान को उद्घाटन हम ही ने करो। हाँ लेकिन हमने एक विशेष खासियत देखी रानी कुशवाहा के मकान में। देखो आप, हाँ आपातकालीन एक द्वारो, आपातकालीन एक द्वारो और ताके बगल से खिड़की है। भैया थोड़ा शब्दन पे गौर करियो। और तो एयर के लाने करी उधर। लेकिन रानी वो बड़ी खिड़की बड़ी विचित्र सी है कैसी कि आपातकालीन एक द्वारो ताके बगल से खिड़की है। हाँ खिड़की है और खिड़की द्वारे से हिरकी है। आपातकालीन एक द्वार तापे घल रही है बौछार, पर रही पानी की बौछार, तापे पानी घल रहो यार। फुब्बारे लगे हमारे तो फुब्बारे। आपातकालीन एक द्वार तापे पानी की घल रही बौछार, पर रही खिड़की पे बौछार। खिड़की गीली सदा धरी रब, खिड़की गीली सदा धरी रब, जैसे पनरिया गिरकी है। हाँ गिरकी है और खिड़की द्वारे से हिरकी है। झिरकी पनरिया सदा झिरत रत। अच्छा भगवान कसम हम जो गीत आपके लाने सुना रहे हैं, जब मान के चलिए कि जा गीत की सील नहीं टूट रही। झिरकी पनरिया सदा झिरत रत। सील देखो लोकगीत कहूँ सीलबंद नहीं होता है। सीलबंद में पता काय से कही जात, हमें लगा तुमने अभी तक सील टोरी नहीं है। काय सील काय से कही जाए? सील पैक जैसे जब बाटल है और जब सील पैक है जब एक एक टूटा से आवाज आती है, वैसे का सील पैक गीत नहीं हो। सील पैक बोल बंसी वाले की भगवान कसम रानी तुम्हारा ने बड़ो अनुभव है। आई तो तुम्हें नहीं है, तुम्हें तक बड़े होगा। सीलबंद सील पैक का कौन सी चीज से कही जाती? दारू दारू की बोतल तुम कहूँ लेते नहीं है, मतलब पिया तो नहीं है कहूँ, जैसे तुम्हें पता नहीं है। पिज्जो एक आध देवा भी पैक हो तो बिल्कुल तेने टोरी एक आध मेरे बोलो लो वो कह रहा पूछ लो रानी से कई बार टोरी। देखो तो तुम्हारे एक बुरे दो ना घर टोरी जब अपनी बहन की टंका टोरे हमारी। अरे वो तो बोतल की बात कर रहा हूँ। तुमने कई बेरे बाको पिवाई के नहीं पिवाई? बाप के हाड़ बेकाटो तुम्हारे खसम को मूड हम तुम्हारे दे दे जब मूड फोड़ दे तो वहां पकाएंगे।
झिरकी पनरिया सदा झिरत रत ठंडक लेवे के ही फिरत रत खिड़की नो जाके गिरत उठत रत। तो मैं यहाँ गया था तो उठा था। भगवान कसम ऐसी खिड़की है रानी कुशवा की कि वहां में बड़े बड़े महारथी आ रहे, बड़े बड़े वीर धसे खिड़की से। भैया थोड़ा बेंजो का हल्का तो मैं जैसे जग डेढ़ टांग की तुम्हें तो कह दे वो नहीं आउट को घुमाते को जो नहीं पता के हमारा मकान बनू के थे कहूँ बताऊती नहीं है। भगवान कसम जब रानी के मकान को उद्घाटन करवे के लाने गए एक मुचंडा ऊपर छत पे परो रिश्तेदार थे क्या कह रहा हीरा लाल, एक बड़ा मुचंडा छत पे परो जैसे ही बाने हमारे लाने देखे बोले विजेंद्र गुर्जर हैं का सामने गई है तो सरकार खंडा लेके दौड़ो हम पे। अच्छा एक मियान में दो तलवारें कैसे धसते हैं। अब तो शाम तई रहा झीके हला हला बेला गए कहता तुमने साजे काम करे होते कि तुम सरकारी जॉब कर रहे होते तो झीका नहीं हला कर रहे होते। रानी भगवान कसम वो सरकारी जॉब भी करे बेकायद बाप के हार रात में तो झीका हालात और दिन में वो नगर नहीं ये इसे तुम हीरो का तो हीरो नंबर 1 कहते फिल्म में काम नहीं मिलो से तो झीका बजावे आगे। हाँ बैठ जा कौन से कोक शास्त्र में बात कर रहा हो। तो ही मम्मी की नहीं थी वो तो ही बहन की। देखो रानी बाना निगाह काम आ रही है प्रमुख द्वारे पे बोलो भगवान कसम अरे कैसे कैसे कलर की हती तो बाप को कॉल है बता आज हम आप कर रही मरवे को फिर रही। हाँ देख ले वो निकार है कछुआ में से बस धरे रहो बेटा धरे रहो अरे बाबू थे का करो तो लिखा बता रहा हो कछुआ नहीं बताओ क्या घबरा रहे सारे देख ध्यान रखिए बीजेपी की सरकार है खड़के उतारे बामे सोचते हैं निकाल रहा रूमाल से। झिरकी पनरिया सदा झिरत रत ठंडक लेवे के उफरत रत खिड़की में जाके गिरत उठत रत बड़े बड़े तीर धसे खिड़की से बड़े बड़े तीर धसे खिड़की से और खिड़की तनक ना तिरकी है खिड़की तनक ना तिरकी है और खिड़की द्वारे से हिरकी है। बात है हीरो नंबर रानी की खिड़की जब आप पहुंचोगे द्वारे के कर से जो खिड़की है बाकी एक विशेषता है रानी कुशवा कैसी खिड़की की एक खास बात है 100 मौसम वहां दिखाते हैं जैसो दिन है तैसी रात है। रायन भाई साहब अपने घर की वो बता दीजिए तुम्हारे खुद है। एक बेर जी ने खिड़की देख ली एक बेर जी ने खिड़की देख ली और मनसा होते हैं खिड़की है और खिड़की द्वारे से हिरकी है। खिड़की के ऊपर छिड़की है चाशनी देख लो। हाँ। चाशनी चढ़ाई है। अच्छा समझो आप बेटा हमारी कब के लाने तुम्हारी तो हट के रहते बा बोझ जाऊ को आए थे ना मिलवे
राजन ने के बेर चाशनी, राजन ने के बेर चाशनी, खिड़की के ऊपर छिड़की है, हाँ छिड़की है, हाँ छिड़की है, और खिड़की द्वारे से हिलती है। अपने घर की खिड़की पे नहीं छेक पाऊता, दूसरे की खिड़कियां पे छेका धर रहा है। कि हम जानते हैं तुम हमें ना याद करोगे, मेरा दिल मुझे बर्बाद करोगे, ना दर्द की जंजीर से आजाद करोगे। दिल फिर भी तुम्हें देते हैं, क्या याद करोगे, क्या याद करोगे। दिल फिर भी तुम्हें देते हैं, क्या याद करोगे, क्या याद करोगे। ओम स्वाहा, ओम स्वाहा, ओम स्वाहा। पहला काला दो बेटा।